गुड मॉर्निंग लवली चिल्ड्रन, आई होप यू ऑल आर हेल्दी एंड फाइन। चिल्ड्रन, एवरी मॉर्निंग ब्रिंग्स न्यू होप एंड न्यू लाइफ फॉर अस, एंड वी वेलकम एवरी मॉर्निंग एंड एवरी न्यू थिंग इन आर लाइफ विथ द ब्लेसिंग्स ऑफ ऑलमाइटी। सो बी रेडी for prayer. Subha Saviri Lekar Tera Naam Prabhu Karte Hai Hum Shuru Aaj Ka Kaam Prabhu Subha Saviri Lekar Tera Naam Prabhu Karte Hai Hum Shuru Aaj Ka Kaam Prabhu The fruits are in the basket. इस basket के अंदर है ना fruits? The fruits are in the basket. The plants are grown in the pot. Pot के अंदर grow कर रहे हैं ना plants? And where is the basket? The basket is in between the plants. A ball. Where is the ball? Now see, I have a ball. Now where is the ball? The ball is over the basket. Basket ke upar hai na ball. The ball is over the basket. Now see, where is the ball? The ball is behind the basket. Now, where is the ball? Ab ball kahan hai? The ball is in front of the basket. Ab basket ke aage aa gayi. Now, where is the fruit basket? The fruit basket is under the table. Table के नीचे है ना? The fruit basket is under the table. Table के नीचे है. On the chair. Chair के ऊपर है. है ना? तो इस तरह से जो words हमने use किए हैं, in between, in, on, behind, in front of, इन सब words को क्या बोलते हैं? All these are prepositions. This is the topic which we are going to cover today, that is prepositions. Children, today we will take up lesson number 15 of our grammar book, prepositions. Take out your grammar books. Yes, children, today we will take up the next topic, that is prepositions. Lesson number 15 of our grammar book, given on page 109. See this page 109 of your grammar book, lesson number 15, prepositions. Take out your grammar books. Yes, children. Now see, a preposition is placed before a noun or a pronoun to show the relation between the noun or pronoun and some other words in the sentence. Preposition kahan
नाउन प्रोनाउन से पहले जो वर्ड यूज होता है वो क्या होता है? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन कहाँ पे हम लगाते हैं? नाउन और प्रोनाउन से पहले। और किस लिए लगाते हैं? टू शो द रिलेशन बिटवीन द नाउन और प्रोनाउन। नाउन और प्रोनाउन के बीच में रिलेशन दिखाने के लिए, रिलेशन शो करने के लिए हम ये वर्ड यूज करते हैं प्रेपोजिशन। एंड सम अदर वर्ड्स इन द सेंटेंस, सेंटेंस में और भी वर्ड्स होंगे, उन वर्ड्स का भी रिलेशन शो करने के लिए हम यूज करते हैं प्रेपोजिशन। फॉर एग्जाम्पल, वेयर आर द बुक्स? द बुक्स आर लाइंग अंडर द बैग। बैग के नीचे है ना बुक्स, बुक्स बैग के नीचे हैं, तो अंडर द बैग। इज द बॉटल? द बॉटल इज ऑन द टेबल। कहाँ पर है? टेबल पर है, ऑन द टेबल। अ प्रेपोजिशन इन अ सेंटेंस टेल अस अबाउट वेयर समथिंग इज और व्हेन समथिंग हैपेंड। प्रेपोजिशन हमें ये भी बताती है, यही भी बताती है कि वेयर समथिंग इज, कि कोई जगह, कोई चीज किस जगह पर है, कहाँ पर है, और वेयर समथिंग हैपेंड, और कुछ घटना घटी, कुछ हुआ तो कब हुआ, टाइम भी बताती है। वेयर से हमें क्या पता चल रहा है? जगह, लोकेशन, प्लेस, और टाइम हमें हैपेंड से, व्हेन, व्हेन से पता चल रहा है कि व्हेन समथिंग हैपेंड। दे टेल अस अबाउट टाइम, लोकेशन एंड डायरेक्शन। वो हमें प्रेपोजिशन टाइम भी, लोकेशन भी और डायरेक्शन भी, तीनों चीजें बताते हैं। जैसे कि सी, वेयर आर द बर्ड्स? बर्ड्स कहाँ पे हैं? दे आर ऑन द ट्री। प्लेस पता चल गया, वेयर का पता चल गया ना कि कहाँ है, ठीक है। वेयर इज द काइट फ्लाइंग? द काइट इज फ्लाइंग अप इन द एयर। ये देखो, ये बॉय काइट उड़ा रहा है ना, तो काइट कहाँ पे उड़ रही है? द काइट इज फ्लाइंग अप इन द एयर। यहाँ से हमें डायरेक्शन पता चल रही है ना कि किस डायरेक्शन में? अपवर्ड्स, ऊपर की तरफ जा रही है। नाउ हियर व्हाट आर द पीपल डूइंग? यहाँ पे लोग क्या कर रहे हैं? दे आर प्लेइंग इन द स्नो। ये देखो, स्नो में खेल रहे हैं ना, दे आर प्लेइंग। Good morning, kids. So let us talk about prepositions. Before we start, I need a glass of water because it's very important. But where is the glass? Is it under the table? Or is it over the table? Or is it behind the table? No, no, no. It is on the table. So the highlighted words here, behind, over, and on, are some prepositions which show the link between the glass and the table. So finally, let's understand what a preposition is. A preposition is a word that is used to connect pronouns, nouns, and other words in a sentence. Something is or when something has happened. They tell us about time, directions and locations. So here are some examples for you to make it easy. So put this book on the table. The boy was sleeping under a tree. I completed my work before lunchtime. So I hope now you have an idea about what prepositions are. And it's your turn to put your brain at work and start using prepositions in your daily life. See you later. Bye-bye. See children, worksheet number 1. Alex the alligator wants you to underline the prepositions. Alex chahta hai, alligator, ki aap prepositions ko underline karo in sentences mein. One has been done for you. Ek yahan pe aapko underline karke di hui hai, baki aapne isi tarah
करनी है. नंबर वन, द डियर रैन स्विफ्टली अक्रॉस द फील्ड. इसमें अक्रॉस वर्ड जो है वो प्रेपोजिशन है, इसीलिए उसको अंडरलाइन किया हुआ है. नंबर टू, शीना इज वेटिंग एट द बस स्टॉप. नंबर थ्री, देयर्स अ पोस्टर बिहाइंड द टेलीविजन. नंबर फोर, द कंपनीज हेडक्वार्टर इज इन मुंबई. नंबर फाइव, चिल्ड्रंस डे इज सेलिब्रेटेड ऑन 14th November. चिल्ड्रन नाउ सी वर्कशीट नंबर टू. चूज द करेक्ट प्रेपोजिशंस फ्रॉम द ब्रैकेट्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स. आपने ब्रैकेट से करेक्ट प्रेपोजिशन जो है, जो अप्रोप्रिएट आपको लग रही है, वो यहाँ से लेकर के फिल करेंगे. ए पार्ट, ग्रैंडफादर लाइक्स टू वॉक डैश द गार्डन एट फ्रॉम अराउंड. इन तीनों में से जो आपको ठीक लग रही है प्रेपोजिशन, जो सूटेबल है, वो यहाँ फिल करेंगे. बी पार्ट, ही वेंट डैश एट टू इन फ्रांस. सी पार्ट, वी वॉन्डर्ड ऑल डैश इन टू अराउंड द स्कूल ग्राउंड. डी पार्ट, यू हैव अ चॉइस डैश इन टू ऑफ बिटवीन अ बर्गर एंड अ पिज्ज़ा. ई पार्ट, माई ब्रदर हैड टू क्रॉल डैश ओवर अंडर इन द बेड टू कैच आवर कैट मिंटी. सर्कल द इनकरेक्ट प्रपोजिशंस एंड राइट द करेक्ट वंस ऑन द ब्लैंक गिवन एट द एंड ऑफ ईच सेंटेंस. बेटा, हर सेंटेंस में आपको इनकरेक्ट प्रपोजिशन गिवन है, आपको उसको सर्कल करना है और फिर आपको आगे दिए गए ब्लैंक में करेक्ट प्रपोजिशन लिखनी है. वन हैज़ बीन डन फॉर यू. एक आपको एग्जाम्पल करके दिया है. ए पार्ट, आई सॉ अ लार्ज क्राउड बाय आर हाउस. यहाँ पर बाय जो है इनकरेक्ट प्रपोजिशन है, हमने उसको सर्कल कर दिया है और आगे हमने करेक्ट प्रपोजिशन नियर लिख दी है. बी पार्ट, वी शैल प्ले टू एन आवर. सी पार्ट, मे कम्स आफ्टर जून. डी पार्ट, लेट्स मीट इन 5 o'clock. ई पार्ट, द ट्रेन वेंट इन द टनल. एफ पार्ट, द बोट वेंट इन द ब्रिज. Children, now it's time for cursive writing. Let us do cursive writing given on page number 16 of your cursive writing book. Children, see how we have to write. There are some official cards and certificates
by the government or authorized agencies which grant us the permission to obey certain services or establish our identity. Like this, children, you have to complete these official cards topic given on page number 16 up to page number 21. Children, you have to complete all the these worksheets in your grammar book as well as your cursive writing pages also.